हेलो फ्रेंड्स, आपका अपना चैनल IQPTI में स्वागत है। दोस्तों, अभी एक बहुत बड़ी न्यूज़ आई है बिहार कर्मचारी चयन आयोग BSSC से। इसमें यह है कि इसका जो टाइपिंग और फिजिकल का डेट है 15 मार्च के बाद बहुत जल्द आपको होने वाला है और इसकी जो ज्वाइनिंग है जून 2021 में करा दी जाएगी। पूरी न्यूज़ देखते हैं क्या है। हाँ तो दोस्तों, इसमें दिया है बिहार में नौकरियों की आई बहार, कर्मचारी चयन आयोग 12,140 पदों के लिए करने जा रहा नियुक्तियां। फ्रेंड्स, इसमें हम देख रहे हैं दिया है कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग 12,140 नौकरियां देने जा रहा है। इसके लिए प्रारंभिक व मुख्य परीक्षा के बाद अब आयोग टाइपिंग व फिजिकल टेस्ट लेने जा रहा है। आयोग के अनुसार ये नियुक्तियां जून 2021 में पूरी कर ली जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये पटना का नलिनी रंजन द्वारा दिया गया न्यूज़ है कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग BSSC की प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त मुख्य परीक्षा का परिणाम आने के बाद अब टाइपिंग व फिजिकल टेस्ट की तैयारी की जा रही है। आयोग की ओर से 12,140 पदों के लिए नियुक्ति के लिए प्रारंभिक प्रक्रिया की जा रही है और फिजिकल व टाइपिंग टेस्ट के बाद इनकी अंतिम मेधा सूची बनाई जाएगी। यह प्रक्रिया जून तक पूरी कर ली जाएगी। फ्रेंड्स, ये जो बताया जा रहा है न्यूज़ में, जून तक आपका फाइनल करा लिया जाएगा, मतलब ये मेरिट लिस्ट बन जाएगा और आपकी ज्वाइनिंग भी करा दी जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं, दिया है कि 15 मार्च के बाद होगा टाइपिंग टेस्ट। 15 मार्च के बाद टाइपिंग टेस्ट होने जा रहा है। आयोग का टाइपिंग टेस्ट 15 मार्च के बाद आयोजित किया जाएगा। इसके लिए सेंटर की तलाश की जा रही है। यह टेस्ट लगभग 20 दिनों तक चलने का अनुमान है, यानी कि 20 डेज तक आपके जो टाइपिंग टेस्ट होंगे वो चलेंगे। इसी दौरान फिजिकल टेस्ट भी आयोजित किया जाएगा, यानी कि टाइपिंग टेस्ट और फिजिकल लगभग साथ ही चलेगा। आयोग के सचिव ओम प्रकाश पाल ने बताया कि टेस्ट 15 मार्च के बाद आयोजित किया जाएगा। इसके लिए आवश्यक तैयारियां की जा रही है। बाकी यहाँ पर दोस्तों फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं कि जो पोस्ट है, बहुत सारे पोस्ट इसमें है। इसमें राजस्व कर्मचारी हो गया आपका, उसके बाद जो पंचायत सचिव है जो मेन पोस्ट है, बाकी बहुत सारे पोस्ट इसमें देख रहे हैं। वनरक्षी के 693 पोस्ट है। आशु सहायक अवर निरीक्षक 87 पोस्ट है। टंकक सहायक अवर निरीक्षक 78 है। अधिनायक अनुदेशक का 122 है। आशु लिपिक का 21, सहायक उर्दू अनुवादक का 96। ऐसे बहुत सारे। पंचायत सचिव का 3161 3161 है। और बाकी बहुत सारे इसमें पोस्ट ऐसे हैं जो कर्मचारी से मतलब निम्न वर्गीय लिपिक जो होते लोअर डिवीजन क्लर्क होते हैं, उन सब की पोस्ट है। और आपके राजस्व कर्मचारी की भी अच्छी खासी वैकेंसी है। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात आ रही है जो आयोग के द्वारा बताया जा रहा है कि 15 मार्च के बाद, तो क्या ये हो सकता है? फ्रेंड्स, जैसे कि आप देखते हैं कि 4 मार्च हो गया, आज 4 मार्च हो रहा है। आज आपके पास देखा जाए तो 11 दिन का टाइम है आयोग जो बताया जा रहा है जिस टाइप से, लेकिन हो भी सकता है अगर ऐसा कुछ हुआ तो बहुत जल्द आप लोगों को ऑफिशियल साइट पे नोटिस दे दिया जाएगा फिजिकल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट के लिए। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आप लोग अपने टाइपिंग में लगे होंगे और जिनका फिजिकल पोस्ट वाला भी जो मतलब फिजिकल टेस्ट वाला भी जो पोस्ट है, उन सब के लिए आप साथ में तैयारी कर रहे होंगे। और बहुत जल्द आप लोगों को जो भी न्यूज़ आएगा मैं देने की कोशिश करूँगा, आप लोगों के सामने अपडेट रखूँगा। आप लोगों का इस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक के लिए थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।